गुड मॉर्निंग एवरीवन। इन द लास्ट क्लास ऑफ लॉजिक आई थिंक वी हैव डन विद दिस एक्सरसाइज 1.4 एक्सेप्ट द लास्ट क्वेश्चन, राइट? डू यू हैव एनी डाउट अपार्ट फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 3? Any doubt in other questions? Question number 1, question number 2. Shivam saying, I have a doubt in exercise 1.4. Question number 1 ka 4. 1 ka 4. This is very simple. You should not have doubt in this. Negation will be P. Then what? Like you'll put negation outside and then this is in the bracket. So negation will go inside. So it will be negation P and it becomes Q because negation cancels. So negation P and Q or negation R. But it's so simple. Yes? So now today we will be doing the last part of this chapter. This last part you can see it looks like the previous exercise question where we were asked to prove, right? This is equivalent to this. So हमने कैसे किया था last exercise में? We did it using truth table, right? हमने लेफ्ट का भी ट्रूथ टेबल बनाया था, राइट का भी ट्रूथ टेबल बनाया था और फिर हमने बताया था कि ये दोनों कॉलम तो आइडेंटिकल है एंड हेंस दे आर इक्विवेलेंट, इजंट इट? बट नाउ दे आर सेइंग विदाउट यूजिंग ट्रूथ टेबल, नाउ बिना ट्रूथ टेबल के इसको हमको प्रूफ करना है, तो कैसे करेंगे? ओके, सो for that we have to understand there's a concept of algebra of statements. Okay, so wo humko padhna padega, agar wo humko rule aa jayega to definitely hum easily question number 3 kar sakte. स्टूडेंट्स, लॉजिक चैप्टर में का वेटेज अराउंड 6 मार्क्स है, 6 to 8 मार्क्स। इसमें से ये क्वेश्चन नंबर 3 का एक क्वेश्चन गारंटेड एग्जाम में आता है फॉर 4 मार्क्स। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट? हाँ, तो बाकी सब आता है और ये छोड़ दिया तुमने ऑप्शन में तो गया एग्जाम। यस, आई एम टॉकिंग अबाउट बोर्ड्स। So let us first understand those algebra of statements and then we'll solve problems. So this is the fifth and the last class for the logic. Algebra of statements. Okay, let's see what is this. Number 1, the first law under algebra of statement is called as idempotent law. Yes, idempotent law. Now what this idempotent law says, you have to be very focused and understand this. So idempotent law, it is talking about
a compound statement of two same statements. It's like if you want to find out P and P, then what should be the answer? And P or P, then what should be the answer? Now, it's very simple. How? See, first one, P and P. Now, student, tell me, P can be what? True or false? Yes? P is a statement, right? So it can be true or it can be false. Case 1. Suppose P true hai. Agar P true hai, toh ye bhi true hai, ye bhi true hai, toh true and true answer will be what? Answer will be what? True. Correct. Answer will be true. Answer will be true matlab answer will be P, kyunki P true tha. Right? Aur agar second case liya, P false hai. तो फॉल्स एंड फॉल्स क्या होगा? तो फॉल्स एंड फॉल्स तो फॉल्स होगा. इसका मतलब जो पी होगा वही इसका आंसर होगा. यस और नो? सो पी एंड पी इज पी. सो व्हाइल सॉल्विंग एनीवेयर इफ आई गेट लाइक दिस आई कैन राइट पी एंड पी एज पी एंड सिमिलरली पी और पी इज ऑल्सो पी. व्हाई? सेम एग्जाम्पल ले लो. P अगर ट्रू है तो ट्रू और ट्रू ट्रू और P अगर फॉल्स है तो फॉल्स और फॉल्स फॉल्स होता है. यस. सो दिस लॉ इज कॉल्ड एज आइडेंपोटेंट लॉ. राइट? आई होप एवरीवन अंडरस्टूड दिस. Jayashri, what are you asking? Sir, the condition is statement must be same, right? Yes. P, P, dono same hoga na, to hi P answer hai. Agar dusra different hua, to phir to uske truth value ka uske andar involvement ho jayega, right? Haan. Good. Now, next law, idempotent ke baad. Keep writing along with me, haan, students. बिकॉज इनफ टाइम है. मैं लिखने के बाद एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ. सो इन दैट पीरियड यू कैन राइट इट डाउन ऑल्सो. नेक्स्ट इज कम्यूटेटिव लॉ. कम्यूटेटिव लॉ. नाउ व्हाट डज इट से? If there is a compound statement P or Q, okay, it is equivalent to Q or P. It means you can interchange. Like in mathematics, plus and multiplication is commutative. 5 plus 2 ka jo answer hota hai, wahi 2 plus 5 ka hota hai. 5 into 2 ka jo answer hota hai, wahi 2 into 5 hota hai. But aisa sare mathematical calculations commutative nahi hote. जैसे डिफरेंस कमोटेटिव नहीं है. 5 माइनस 2 का जो आंसर होगा वो 2 माइनस 5 का आंसर नहीं होता. डिविजन भी कमोटेटिव नहीं है. 5 बाई 2 इज नॉट सेम एज 2 बाई 5. आर यू अंडरस्टैंडिंग द मीनिंग ऑफ कमोटेटिव? सो इन लॉजिक पी और क्यू इज सेम एज क्यू और पी एंड पी एंड क्यू इज सेम एज क्यू एंड पी. एंड आई थिंक you know the truth values of P or Q. So आप ये verify भी कर सकते हो कि sir you are right. अगर suppose P Q है तो 4 cases होते हैं. True, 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 false, false, true, false, false. तो true, true लिखो या उल्टा करके लिखो, दोनों का मतलब same है. True, false लिखो, false, true लिखो, एक ही बात है. हमने truth table में पढ़ा था order important कहाँ पर होता है? Single implication में, right? हाँ. तो यहां तो सिंगल इंप्लीकेशन की बात नहीं हो रही. इट इज ऑल अबाउट ऑर एंड. सो कम्यूटेटिव लॉ सेज दैट वी कैन इंटरचेंज. दैट्स ऑल. यस, अंडरस्टूड एवरीवन? ग्रेट.
Now next, associative law. Associative law. अब ये क्या होता है एसोसिएटिव, ध्यान से देखो. सपोज यू हैव पी स्टेटमेंट देन और स्टेटमेंट एंड इनसाइड द ब्रैकेट देयर आर टू स्टेटमेंट्स इन और. सो रूल सेज दैट इफ यू हैव समथिंग लाइक दिस एवरीवेयर और इज देयर देन यू कैन सिंपली write them as P or Q or R. Means you can, you know, interchange the brackets. Iske saath bracket le liya. If you don't want to use bracket, you can just keep it open. P or Q or R. Hey, are you understanding? Yes. Hum kaise bhi isko arrange kar sakte hain. Similarly, P and agar hua. एंड क्यू एंड आर, तो दोनों जगह एंड है, तो मैं इसको पी एंड क्यू एक साथ लिखकर एंड आर लिख सकता हूँ. और आई कैन सिंपली राइट लाइक दिस पी एंड क्यू एंड आर. हैव यू ऑल अंडरस्टूड? दिस इज कॉल्ड एज एसोसिएटिव. वी कैन एसोसिएट एनी ऑफ देम विद एनीवन, एनी अदर स्टेटमेंट. Fourth one, distributive law. Now, in distributive law, we have something like this. Now, you can easily identify the difference between distributive and associative. In associative, what we used to have, or यहाँ पर है तो अंदर भी और था, यहाँ पर and था तो अंदर भी and है, but यहाँ पर नहीं है ऐसा. तो यही distributive को identify करने का तरीका है कि बाहर और है अंदर and है. तो rule क्या बोलता है, जैसे हम bracket solve करते थे ना, a होता था और b plus c होता था, a b a c ऐसे लिखते थे, बस वैसा ही करना है. इसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव. पी को डिस्ट्रीब्यूट किया तो पी के साथ उसके साइन को भी डिस्ट्रीब्यूट करेंगे. तो पहला होगा पी और क्यू के साथ, फिर पी और आर के साथ, और उन दोनों के बीच में एंड. सो इट विल बी लाइक दिस, पी और क्यू, फिर एंड पी और आर. यस. Similarly, if suppose you have AND outside and OR inside, I can do that like this, P AND Q, which may OR, P AND R. Yes, everyone understood this distributive law and the difference between associative and distributive comparatively? कैसे हमको करना है समझ लो. Associative में क्या है और distributive में क्या है. ओके. अच्छा, डिस्ट्रीब्यूटिव उल्टा भी ट्रू होता है कि कभी कभी ऐसे दिया होगा तो ऐसे तो लिख सकते हैं, बट ऐसे दिया रहेगा तो मैं ऐसे भी लिख सकते हैं. वो कैसे सर? तो आप अगर ये दो ब्रैकेट को देखोगे तो पी और पी और कॉमन है. सो आई विल टेक डाउन पी और कॉमन. जब मैं पी और कॉमन ले लूंगा तो बचेगा क्या, क्यू एंड आर. Similarly here, if I take P and common, दोनों जगह है, तो P and common लिया तो बचेगा क्या, Q और R. Yes, is it clear everyone? Distributive. Okay. Moving ahead. Fifth one. Which is called as De Morgan's law. ये ऑलरेडी हमने नेगेशन के टाइम किया था, राइट? मैंने बताया था ना नेगेशन के रूल को, दो रूल को
डी मॉर्गन्स लॉ बोलते हैं. सो इट इज़ अबाउट द सेम. सो आई विल नॉट गिव एनी एक्सप्लेनेशन, आई विल जस्ट राइट इट डाउन. Yes, understood everyone? De Morgan's law. Yeah. Now the next two laws are very important. इसको ध्यान से समझ के लेंगे. Sixth one called as identity law. Identity law. Now this is very interesting, and I'll be asking question to you all. So please answer me quickly. Suppose there are two statements, okay, and they are separated by AND operator. But out of these two statements, I don't know the truth value of one statement. Means I don't know. Means it can be true, it can be false, but I don't know. But I know the second statement is true और बीच में and है. तो क्या लगता है इसका आंसर true होगा क्या या वो होगा जो P होगा? What do you think? इसका आंसर true होगा या जो P का truth value होगा वो आंसर होगा? क्या लगता है आपको? Yes? It depends on what? अथर्व ज्वाइन नाउ. ओके हाँ. सो पी एंड टी ऐसे गिव यू सिंपल एग्जाम्पल. स्टूडेंट यू जस्ट थिंक दिस इज एंड ऑपरेटर. एंड ऑपरेटर में अगर एक स्टेटमेंट ट्रू है तो कैन आई से इट इज ट्रू? नो, बिकॉज एंड में ट्रू एंड ट्रू इज ओनली ट्रू. अब पी के बारे में तो बालू भी नहीं है. अगर सपोज पी ट्रू हुआ तो ट्रू एंड ट्रू ट्रू हो गया, बट अगर पी फॉल्स हो गया तो फॉल्स एंड ट्रू फॉल्स हो जाएगा. सो हियर एवरीथिंग इज डिपेंडिंग ऑन पी. सो आई विल सिंपली राइट द आंसर एज पी, कि जो पी होगा वो मेरा आंसर. अगर पी ट्रू है तो ट्रू, पी फॉल्स है तो फॉल्स. हैव यू ऑल अंडरस्टूड? ग्रेट. Similarly, can you tell me in case of P or T? P or T? Yes. Now you will say, sir, it is true because in AND operator, एक statement भी अगर true होता है तो answer true होता है, right? तो sir यहाँ पर ये true है, अब ये कुछ भी होने दो. अगर ये true हुआ तो भी true और true true होगा, और अगर ये false हुआ तो भी true और false ट्रू ही होगा. इसका मतलब यहां पर P इतना इंपॉर्टेंट नहीं है. एक स्टेटमेंट ट्रू हो गया तो आंसर विल बी ट्रू. यस, आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग दिस. नाउ टेल मी, P एंड फॉल्स बताओ. P एंड फॉल्स, यस, very good. It will depend directly on false. Why? And hai sir, ek false hua to answer false hi hoga. Ab agar p true hua to bhi true and false false hoga, aur agar p false hua to bhi false and false false hi rahega. Okay, p or false batao. P or false, abhi yahan par beech mein aur hai. एक फॉल्स ये नहीं बोल सकता और में कि आंसर फॉल्स होगा. अगर ये ट्रू हो गया तो आंसर ट्रू भी हो सकता है, ठीक है? तो इसका मतलब ये पी के ऊपर डिपेंड करता है. तो ये जो फोर रूल्स हैं इनको हम आइडेंटिटी लॉ बोलते हैं. याद रखने के लिए भी इजी है. टी और एफ अगर
कंपाउंड स्टेटमेंट में रहेगा, लाइक एक अननोन और एक नोन स्टेटमेंट होगा, तो उसको हम आइडेंटिटी लॉ बोलेंगे. यस, हैव यू ऑल अंडरस्टूड? Yes, in algebra of statements, except the last two laws which we'll be studying, rest all the laws is about or and only. If then, if and only if के लिए नहीं. Okay. Fine. Okay, so moving ahead to the next important law, seventh one, which is called as complement law. Complement law. Now, what is complement law? Dhyan se dekho. There is a स्टेटमेंट पी, बीच में एंड है और फिर उसका नेगेशन. मुझे बताओ इसका आंसर क्या होगा? और सेम है, बस बीच में और है, इसको ही कॉम्प्लीमेंट लॉ बोलते हैं. यस, सो if you look at here, don't worry if you are not able to write anything, any other law. Main time dunga thoda likhne ke liye, theek hai, I'll display complement law. One statement is p, another statement is negation of p. What does it mean, student? Iska matlab sir, agar p true hua, agar ye wala statement true hoga to ye wala false hoga, और अगर ये वाला फॉल्स हुआ तो ये वाला ट्रू हुआ. यस, एवरीवन एग्री? इसका मतलब यहां पर ये दोनों जो स्टेटमेंट्स है वो डिफरेंट होगी. एक ट्रू होगा तो एक फॉल्स होगा, एक फॉल्स होगा तो एक ट्रू होगा. सो फिर एंड ऑपरेटर में तो ट्रू फॉल्स, फॉल्स ट्रू, तो हमेशा फॉल्स ही होगा क्योंकि उसमें एक फॉल्स है, और ऑपरेटर में वो हमेशा ट्रू होगा क्योंकि उसमें एक ट्रू है. सो बस यही है कॉम्प्लीमेंट लॉ. Yes, everyone. समझ में आ गया सबको? तो एंड में कॉम्प्लीमेंट लॉ में फॉल्स आएगा क्योंकि ट्रू फॉल्स, फॉल्स ट्रू फॉल्स होता है, और में ये ट्रू हो जाएगा. ओके, सो ये जो आइडेंटिटी और कॉम्प्लीमेंट लॉ है, ये सबसे ज्यादा यूज होने वाला लॉ है. सो इसको अच्छे से समझ के हम लर्न कर लेंगे. Okay, next. This is called as absorption law. Absorption law. Now, ye kya hota hai? So you have P, then you have R. Then inside you have P and Q. ठीक है, you have P, then here and, then you have P or Q. आपको लगे सर ये डिस्ट्रीब्यूट जैसा नहीं लग रहा है क्या? और है अंदर एंड है, फिर बाहर एंड है तो अंदर और है, राइट? लग रहा है क्या आप लोगों को डिस्ट्रीब्यूट के जैसा?
मिक्स आ रहा है सबका. यस डेफिनेटली इट लुक्स लाइक अ डिस्ट्रीब्यूट. व्हाई यू आर सेइंग नो आई डोंट नो. एलिमेंट अलग है. अरे वो तो क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू कुछ भी हो सकते हैं ना स्टेटमेंट. तो जरूरी थोड़ी कि क्यू आर ही होना चाहिए. देर आर थ्री स्टेटमेंट्स दैट्स ऑल. तो जरूरी थोड़ी कि वही सिंबल होना चाहिए. मेन इंपॉर्टेंट ये है कि बाहर और है अंदर एंड है. राइट तो वो डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है. ओके ठीक है. तो फिर कैसे करेंगे. तो एब्जॉर्प्शन लॉ क्या करता है. अभी देखो तुमको ये समझ में आ रहा है कि दिस इज कॉल्ड एज दिस इज दिस लुक्स लाइक अ डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ बट दिस इज स्लाइट डिफरेंस इन टर्म्स ऑफ स्टेटमेंट. इन डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ वी लर्न दैट दिस इज पी और एंड देन देर आर टू डिफरेंट स्टेटमेंट्स हियर ऑल्सो. So we distributed it. Here also we can distribute. Right? Then we can apply the distributive law. But as you can see here, कि जो statement बाहर है अंदर दो statements में से एक statement वही है. वैसे यहां पर भी देखो बाहर जो P है अंदर भी वही एक statement. So absorption law बोलता है in that case. This entire thing is equivalent to P. This entire thing is equivalent to P. मतलब अगर बाहर का statement और bracket के अंदर में से एक statement अगर same है तो answer वही statement हो जाएगा. इसको बोलते हैं absorption law. Yes? आपको अगर चाहिए कि सर ये कैसे हो गया आप try कर सकते हो using truth table. आप क्या करना पी क्यू का कॉलम बनाना और इसका ट्रुथ टेबल बनाना. तो इसका जो ट्रुथ टेबल आएगा वो वही आएगा कॉलम जो पी का कॉलम है. या इसका करोगे तो पी का ही कॉलम आएगा. सो हेंस इट विल बी प्रूव. यस बट यू नो फॉर्चुनेटली अब्सॉर्प्शन लॉ का यूज हम किसी भी क्वेश्चन में नहीं करते. मतलब टेक्स्ट बुक में जितने भी क्वेश्चन दिए इसमें से किसी भी क्वेश्चन में एब्जॉर्प्शन लॉ यूज ही नहीं होता है. यस मैक्सिमम जो यूज होता है वो एसोसिएटिव डिस्ट्रीब्यूटिव आइडेंटिटी कॉम्प्लीमेंट ये सबसे ज्यादा यूज होता है. ओके सो बट सिंस इट इज इन द गिवन अलजेब्रा ऑफ स्टेटमेंट सो वी डिड दैट. आफ्टर एब्जॉर्प्शन द लास्ट टू वी हैव ऑलरेडी डन. तो ये मैं बस नोट्स के लिए लिख देता हूं. एक है कंडीशनल. ये नेगेशन के टाइम हमने किया था कंडीशनल लॉ याद है ना आप लोग को. पी इंप्लाइज क्यू का इक्विवेलेंट हम लोग लिखते थे नेगेशन ऑफ फर्स्ट स्टेटमेंट और सेकंड स्टेटमेंट. तो इसको कंडीशनल लॉ बोलते हैं. और टेंथ है जिसको बोलते हैं बाई कंडीशनल लॉ. डबल इंप्लाइज के लिए. ये स्टूडेंट्स वी हैव ऑलरेडी यूज्ड इट. इसका चाहिए तो एक इंटरमीडिएट स्टेप लिख देता हूं उसके बाद ये लिखता हूं. क्योंकि P डबल इंप्लाइज मतलब P इंप्लाइज Q एंड Q इंप्लाइज P ये पहला होता है और बाद में दोनों का कन्वर्जन किया हमने इस तरीके से. यस अंडरस्टूड एवरीवन.
सो नाउ काइंडली टेक अ नोट ऑफ दिस, अगर किसी का कुछ छूट गया होगा तो वो लिख लो, पहले ये फोर में से अगर कुछ मिसिंग छूट गया रहेगा आपका लिखना तो ये लिख लो, फिर मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ। I think you all would have done this.
Okay, I hope everyone have done it, right? So now we can start the last problem of exercise 1.4. The question is, without using truth table, prove the following. Okay, so the first question we will start now. I was just taking downloading the textbook. So first question kya hai? P double implies Q is equivalent to P and Q or negation P and negation Q. ये हमको प्रूफ करना है, ठीक है? Now let's see how to prove. This is to prove that. Now here is a proof. I'll start the proof with left hand side because left hand side is double implication. And double implies को कैसे लिखना होता है, we all know, right? So I can directly use biconditional law, and I can write them in terms of or and. ना तो आप पहला single implies कर दो उसको convert, और बाद में single implies में single implication का formula कर दो. ये स्टेप समझ में आया सबको? यस एवरीवन. यहां पर मैंने बाई कंडीशनल यूज किया और यहां पर मैंने कंडीशनल लॉ यूज किया. ओके, नाउ वी वांट आंसर समथिंग लाइक दिस. यहां तो कुछ अलग ही दिख रहा है, तो क्या करें? सो मैंने डिस्ट्रीब्यूट प्रॉपर्टी आपको क्या बताया था, ए इंटू बी प्लस सी रहेगा तो ए बी प्लस ए सी करने का, राइट?
बट अगर दो ब्रैकेट रहेगा तो ए प्लस बी एंड सी प्लस डी, तभी भी तो हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ए का पहले मल्टीप्लाई करते हैं सी प्लस डी में और फिर बी का मल्टीप्लाई सी प्लस डी में करते हैं, राइट। तो यहाँ पर हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करेंगे लाइक हम जैसे दो ब्रैकेट को सॉल्व करते थे वैसे, इसका मतलब नेगेशन पी को लेके जाएंगे इस ब्रैकेट के साथ और फिर क्यू को लेके जाएंगे इस ब्रैकेट के साथ, यस। तो देखो कैसे होगा, आई एम अप्लाइंग डिस्ट्रीब्यूटिव, तो नेगेशन पी एंड विथ दिस, सो आई एम राइटिंग हियर नेगेशन पी एंड दिस ब्रैकेट, ये पहला हुआ सॉल्व, ठीक है, ये एक बड़े ब्रैकेट में डाल देता हूँ, फिर बीच में यहाँ पर और है तो और q एंड विथ दिस सेकेंड ब्रैकेट, अच्छा सॉरी ये और है ना, मैंने गलती से एंड लिख दिया, दिस इज और, सबको पहले ये वाला स्टेप समझ में आया, नेगेशन p लेकर गया इस ब्रैकेट में और फिर q लेकर गया इस ब्रैकेट में, यस। किसी को ये स्टेप में डाउट है तो पूछो, दिस इज डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, ठीक सबको समझ में आ गया। अच्छा अगर अभी यहां तक समझ में आ गया तो अगर फर्स्ट ब्रैकेट को देखोगे तो बाहर एंड है अंदर और है, ये किसके जैसा दिख रहा है, एंड और, एंड और किसके जैसा दिख रहा है, यस डिस्ट्रीब्यूटिव, राइट। बाहर एंड है अंदर और है तो डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, यहां पर बाहर एंड है अंदर और है तो इसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, isn't it? तो ऊपर हमने क्या किया, दो ब्रैकेट के जैसे सॉल्व किया कि ये इसका इसको इसके साथ लिया पहले और फिर इसको इसके साथ लिया, तो देखो नेगेशन पी एंड दिस ये पूरा लिया, फिर क्यू एंड दिस पूरा लिया और बीच में और का साइन लगाया, यस। और यहां पर मैं अब डिस्ट्रीब्यूट प्रॉपर्टी वापस से अप्लाई करूंगा नॉर्मल वाला, तो इसका मतलब ये इसके साथ जाएगा फिर ये इसके साथ जाएगा, तो पहला क्या होगा नेगेशन पी एंड नेगेशन क्यू, फिर नेगेशन पी एंड पी, ठीक है, और बीच में रहेगा और, ये हुआ फर्स्ट ब्रैकेट का डिस्ट्रीब्यूटिव। ऐसा ही हम सेकेंड में करेंगे, ध्यान से देखो क्यू एंड नेगेशन क्यू, ये हुआ पहला, बीच में और q एंड p, सो दिस इज ऑल्सो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, प्लीज अंडरस्टैंड। ये देखो स्टेप कैसे किया है मैंने, समझ के लो, नेगेशन पी एंड बाहर था उसको अंदर लेकर गया डिस्ट्रीब्यूट किया, सो नेगेशन पी विथ नेगेशन क्यू और फिर नेगेशन पी विथ पी, सिमिलरली यहाँ पर भी वही किया, क्यू एंड है तो क्यू एंड विथ नेगेशन क्यू एंड देन क्यू एंड विथ पी, yes, have you all understood? थोड़ा आपको दिमाग चलाना पड़ेगा, ये इतना भी इजी नहीं है, अभी तक जो लॉजिक किया था वो काफी इजी था, बट हियर यू हैव टू बी वेरी अटेंटिव, चल तो प्रैक्टिस बहुत लगेगा इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए।
Now next. Now further, how can we solve? So now, don't you think that, you know, this looks like something? Which law? Come on. Which law? P and negation P. This is complement, right? एक पी है, दूसरा नेगेशन पी, और बीच में एंड है, तो क्या होना चाहिए आंसर? जल्दी बताओ, व्हाट शुड बी द आंसर? पहला मैंने ऐसा ही लगा, उसमें तो कुछ नहीं कर सकते, वो कोई प्रॉपर्टी नहीं हो रहा है. यस, इट इज फॉल्स. ये सॉल्व हो गया. सिमिलरली क्यू एंड नेगेशन क्यू, यहां पर भी कॉम्प्लीमेंट लॉ मिल रहा है. अब पी की जगह क्यू है, वो तो कुछ भी हो सकता है, तो यहां पर क्या होगा? ट्रू की फॉल्स. एंड है तो यहां पर भी फॉल्स होगा. सो आई यूज्ड हियर कॉम्प्लीमेंट लॉ. यस, एवरीवन अंडरस्टूड दिस स्टेप? Yes, so I hope everyone understood the complement law. Now, if you look at this, then students, don't you think now each bracket looks like another formula? Which formula? See, this is one statement and this is another statement. वन स्टेटमेंट अननोन, वन स्टेटमेंट नोन, ये किसने किया था? हमने यस आइडेंटिटी, आइडेंटिटी यस. तो मुझे बताओ, बीच में और है, एक स्टेटमेंट फॉल्स है, दूसरा मालूम नहीं है, तो किसके ऊपर आंसर डिपेंड करता है? फॉल्स लिख दूं डायरेक्टली कि वो इसके ऊपर डिपेंड करेगा? स्टेटमेंट के ऊपर डिपेंड करेगा कि फॉल्स होगा आंसर? सोच के बताओ. यस, क्योंकि सर और है बीच में, और में एक फॉल्स हुआ तो जरूरी नहीं है कि वो फॉल्स होगा. अगर ये स्टेटमेंट ट्रू निकल गया तो वो ट्रू भी हो सकता है. सो आइडेंटिटी रूल के अकॉर्डिंगली इट विल डिपेंड ऑन द स्टेटमेंट. तो ये मैंने ऐसी लिख दिया, सॉल्व हो गया. ये बीच में और है, यहां पर भी तो वैसा ही है, एक स्टेटमेंट नोन है, एक स्टेटमेंट अननोन है, तो ये भी और वाला ही है, तो ये भी किसके ऊपर डिपेंड करेगा? स्टेटमेंट के ऊपर, राइट? तो ये आपका सॉल्व हो गया. ये अब आप अगर क्वेश्चन का राइट हैंड साइड देखोगे तो राइट हैंड साइड में चाहिए पी एंड क्यू, तो मेरे पास क्यू एंड पी है. अरे तो उसमें मैं कम्यूटेटिव कर सकता हूँ ना, कम्यूटेटिव करूंगा तो ये उल्टा हो जाएगा, और ये तो एग्जैक्टली सेम है, तो एक बार इसमें कम्यूटेटिव करूंगा और एक बार पूरे में करूंगा, सो दैट ये वाला पहले हो जाए और ये वाला बाद में हो जाए. अरे समझा क्या? तो यहां पर मैंने यूज किया आइडेंटिटी. अब दो बार कम्यूटेटिव करूंगा, फर्स्ट कम्यूटेटिव में तो इसको ऐसे ही रहने दो, इसको इंटरचेंज किया, और नेक्स्ट कम्यूटेटिव पूरे में लगाया, तो पहला ब्रैकेट पी एंड क्यू और दूसरा ब्रैकेट नेगेशन पी एंड नेगेशन क्यू, ये दोनों के दोनों कम्यूटेटिव. आपको पूरा लिखना है, मैं ऐसे शॉर्ट में लिख रहा हूं. यस,
And now this is your right hand side. And hence the proof. Yes, I hope everyone would have understood. तो प्रैक्टिस बहुत लगेगा, रूल सारे पता होने चाहिए तो ही आप इसको सॉल्व कर पाओगे. सो चलो काइंडली टेक अ नोट ऑफ दिस क्विक, और कोई स्टेप में डाउट है तो पूछो. Let me know if it is done, students. Okay, so it's done, everyone. Now let's do the next problem. Now, second one, we have to prove that P or Q and P or negation Q is equivalent to P, just a single P. So let's see how do we prove them. Here also I will start with left hand side. Okay, now अब हमको मालूम है कि इनको रिड्यूस करके इसको P लेकर आना है, ठीक है. तो एक ऑप्शन तो हमारे पास है कि जैसे हमने पहले किया था डिस्ट्रीब्यूटिव, दो ब्रैकेट वाला, वो कर सकते हैं. बट हमने दो ब्रैकेट का यहाँ पर इसलिए किया था कि ये सर यहाँ पर कुछ सॉल्व ही नहीं हो रहा था उसके अलावा, क्योंकि कुछ कॉमन नहीं था, कुछ भी नहीं था, तो हमारे पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं था. बट हियर इफ यू लुक एट देन यू कैन ईजिली से दैट सर हियर कैन वी टेक पी और एंड पी और कॉमन, एनी वेज वी हैव टू रिड्यूस देम, छोटे से छोटे में कन्वर्ट करना है. तो कैन वी टेक पी और कॉमन, स्टूडेंट्स कम ऑन. और अगर मैंने पी और कॉमन लिया तो क्या बचेगा पहले ब्रैकेट में, आई विल बी लेफ्ट विथ क्यू, देन बीच में ऑपरेटर है एंड हियर इट्स नेगेशन क्यू. हैव यू ऑल अंडरस्टूड, दिस इज ऑल्सो डिस्ट्रीब्यूटिव ओनली, बट उसका उल्टा वाला हमने किया डिस्ट्रीब्यूटिव. Now, just after this step, now you can easily make out कि सर अब तो ये तो easy हो गया. Q and negation Q, which rule? Complement. Come on. Complement. क्या होगा answer? Yes. Answer क्या होगा?
क्यू एंड नेगेशन क्यू, तो एंड में कॉम्प्लीमेंट में फॉल्स होता है क्योंकि एक ट्रू होता है और एक फॉल्स होता है ना, तो ट्रू एंड फॉल्स इज ऑल्सो फॉल्स, फॉल्स एंड ट्रू इज ऑल्सो फॉल्स, तो ये फॉल्स हो गया. सो सिंपल इट इज. एंड नाउ अभी कौन सा रूल होगा, एक अननोन एक नोन, विच रूल, आइडेंटिटी, बताओ आंसर किसके ऊपर डिपेंड करेगा, शुड आई राइट फॉल्स और इट विल डिपेंड ऑन पी, सर और है तो एक फॉल्स कैन नॉट टेल कि आंसर फॉल्स होगा, तो पी के ऊपर डिपेंड करेगा. सो नाउ दिस इज व्हाट इज योर राइट हैंड साइड, सो सिंपल. सो रूल मालूम है देन द क्वेश्चन बिकम्स वेरी इजी. यस चलो जल्दी से नोट कर लो इसको. चलो इज इट डन, दिस वॉज अ स्मॉल वन, हो गया सबका. Now moving towards the next question, third one. To prove that P and Q or negation P and Q or P and negation Q is equivalent to P or Q. Okay, so it's a big statement and we have to prove simple one, P or Q. So let's see how to do it. Proof. Definitely start with LHS, right? So it is P and Q or negation P and Q or P and negation Q. Here also bracket C है सब जगह, तो या तो डिस्ट्रीब्यूट करूँ मैं या तो मैं कुछ कॉमन ले लूँ, राइट. तो इफ आई ऑब्जर्व इट केयरफुली आई कैन सी इन द फर्स्ट टू ब्रैकेट्स एंड Q इज कॉमन. ओके सो नाउ व्हाट आई एम डूइंग, सिंस एंड क्यू इज द सेकेंड टर्म, तो मुझे वैसा ही ऑर्डर में लिखना पड़ेगा कि ब्रैकेट में कुछ बचेगा और यहां पर एंड क्यू कॉमन, राइट. एंड क्यू कॉमन लेने के बाद पहले में पी बचेगा, बीच में और बचेगा और नेगेशन पी बचेगा. प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन.
ये स्टेप सबको समझ में आया क्या? ये हुआ फर्स्ट टू का हमने सॉल्व किया, पहले दो को. ओके, थर्ड वाला टर्म एज इट इज रखा. तो ये हमने किया डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ. After this, we can see here that this looks like what? Yes, complement, right? एक P और एक negation P है, तो किसके ऊपर answer depend करेगा? Sorry, किसके ऊपर पूछ रहा हूँ? True होगा कि false होगा? True होगा कि false होगा? तो सर ये तो और है, और में तो ट्रू फॉल्स भी ट्रू होता है, ठीक है, और फॉल्स टू भी ट्रू होता है. फाइन, तो यहां पर हम लिख देंगे ट्रू, फिर एंड बचेगा और क्यू बचेगा, और सेकेंड ब्रैकेट एज इट इज. क्या यूज, क्या रूल हमने लगाया यहां पर? सो दिस इज कॉम्प्लीमेंट, राइट? कॉम्प्लीमेंट. ओके, नाउ इफ यू लुक एट ट्रू एंड क्यू, सो नाउ अगेन वी कैन अप्लाई विच वन? आइडेंटिटी, राइट? आइडेंटिटी. तो आइडेंटिटी क्या होगा बताओ? ट्रू एंड क्यू किसके ऊपर डिपेंड करता है? ट्रू होना चाहिए कि क्यू के ऊपर डिपेंड करता है? एंड है इसके लिए डेफिनेटली क्यू. अब देखो बच्चों, जो आंसर कर पा रहे हैं क्योंकि उन्होंने थोड़े फॉर्मूले दिमाग में डाइजेस्ट कर लिया. अब जिसको इसमें डिफिकल्टी होती रहेगी तो उनको पहले प्रैक्टिस करना पड़ेगा फॉर्मूलेस का, उसके बाद ही ये कर पाएंगे. सो ये पूरा सॉल्व होके क्यू हो गया, एंड नाउ द सेकेंड ब्रैकेट एज इट इज. ओके, नेक्स्ट. अभी क्या लगता है ये, अब क्या करेंगे? बाहर और है और अंदर एंड है, क्या कर सकते हैं? यस, वेरी गुड. डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ. यस, तो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ अप्लाई कर दो. चलो तो ये होगा Q और P के साथ हो जाएगा बीच में एंड, फिर Q और नेगेशन Q हो जाएगा. दिस इज डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ. ओके, नाउ अब क्या करेंगे? तब ये जो सेकेंड वाला ब्रैकेट दिखता है वो तो कॉम्प्लीमेंट जैसा दिखता है, क्यू और नेगेशन क्यू. यस, क्या हो जाएगा वो? तो इसको मैंने एज इट इज रखा एंड लिखा, ये और है तो ट्रू फॉल्स, फॉल्स ट्रू, और में ये ट्रू होता है, सो दिस इज कॉम्प्लीमेंट. ओके, फाइन. नाउ आफ्टर दिस, नाउ इट इज अ सिचुएशन योर अननोन एंड नोन, और बीच में एंड. तो क्या लगता है, स्टेटमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि आंसर ट्रू है? व्हाट शुड आई राइट? यस, या करेक्ट, इट डिपेंड्स ऑन statement. So here
we use once again identity. And now if you look at the right hand side is P or Q. Here we have got Q or P. So simply one more step, applying commutative. Right? So this is done. So it was quite lengthy but easy. देख देख के अपने को समझ रहा था कि अगला स्टेप कौन सा होगा ना. यस, लॉ कौन सा यूज किया उस वो जस्टिफिकेशन देना जरूरी है. यू हैव टू राइट दैट लॉ. ओके, सो प्लीज मेक अ नोट ऑफ दिस फास्ट. Let me know if you're done with the writing part. Okay, so now the next question, and that's the last question of this question number 3, fourth one, to prove that it is negation of P or negation Q implies P and negation Q equivalent to P or negation Q and negation P or Q. ठीक है, so let's see the proof of this question now.
again we are taking LHS. So left hand side is equal to negation of P or negation Q implies P and negation Q. Okay. Now tell me the first step. What should I do? अभी इतने सारे sums किया तो अब आप मुझे थोड़ा help कर सकते हो. What should I do? नेगेशन तो है बाहर बट आई कैन नॉट यूज दैट बिकॉज अंदर हमको यहाँ पर इम्प्लाइज है. तो पहला तो हम कंडीशनल यूज करेंगे. अब कंडीशनल जो था वो क्या था भाई, P इम्प्लाइज अगर Q है तो पहले स्टेटमेंट का नेगेशन लेने का, बीच में और लिखने का और सेकेंड स्टेटमेंट एज इट इज लिखने का. ठीक है, तो सेम वे हम यहां पर करेंगे. तो देखो बाहर का जो नेगेशन है वो तो वैसा ही रहेगा. ठीक है, अभी अंदर रूल अप्लाई हुआ. रूल बोलता है ये P है और ये Q है. तो P का नेगेशन मतलब इस पूरे ब्रैकेट का नेगेशन, बीच में और सेकेंड वाला तो एज इट इज रहता है. सबको ये पहला स्टेप समझा कंडीशनल का. And now, since everything is in terms of or and, I can take this negation inside. अब होगा क्या, पहले ब्रैकेट में ये नेगेशन इसके अंदर नहीं जा पाएगा. क्यों नहीं जा पाएगा? क्योंकि उसके बाहर नेगेशन है. तो नेगेशन नेगेशन कैंसिल्स ईच अदर, राइट? इसका मतलब देयर वोंट बी एनी चेंज इन द फर्स्ट ब्रैकेट. आई होप एवरीवन अंडरस्टूड, राइट? बिकॉज आउटसाइड नेगेशन था तो ये नेगेशन और नेगेशन कैंसिल हो गया. ओके, अब नेक्स्ट टर्म में जाएगा. अब ये ओवर और पास होगा तो ये एंड हो जाएगा, और ये वाले ब्रैकेट में जाएगा तो ये नेगेशन पी हो जाएगा, एंड का और हो जाएगा और नेगेशन क्यू का क्यू हो जाएगा. यस एवरीवन, तो यहां पर हमने क्या यूज किया, ये डी मॉर्गन्स हो गया. नेगेशन वाले रूल को डी मॉर्गन्स बोलते हैं. ठीक है, अभी आप राइट हैंड साइड देखो ना, क्या चाहिए आपको? पी और नेगेशन क्यू तो है यहाँ पर, नेगेशन पी और क्यू वो भी आ गया. अरे तो हो गया प्रूफ. इसका मतलब सो वी डिड दिस प्रूफ इन टू स्टेप्स. यस एवरीवन अंडरस्टूड. चलो हाँ, इसको लिख लो.
There's a question from Rayman Path, sir. What is the difference between equivalent relation and equal to? Normally, जब भी हम quantities में लिखते हैं, like you know, 5 equal to A, A equal to B, तो हम equal to use करते हैं. But जब ऐसा कोई logical statement होता है, तो हम equivalence करते हैं, right? तो दोनों का meaning तो same ही है, they are equal, ठीक है? बट अलग अलग लाइक सेक्टर्स में अगर हम लॉजिकल लॉजिक स्टेटमेंट्स की बात करेंगे तो स्टेटमेंट्स आर इक्विवेलेंस. हाँ, इक्विवेलेंस मतलब वो इक्वल ही है. सो गलती से आपने इक्वल टू लिख दिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, डोंट वरी. सो आई होप इट्स डन नाउ. यस एवरीवन, so there were four questions in this section, question number 3. So we did all the problems. Okay, so you have to practice these problems. Even there are few questions here in the solved example, right? So you can practice these questions because there are hardly four questions in the exercise. So to get more exercise, you know, practice, you can do that. Even that table which I have taught you, it is given here in the textbook. The last part of this chapter, that is application of logic to switching circuit. Actually, this was one of the simplest part of this chapter, but abhi, you know, board has removed it. तो अभी वो नहीं करना है हमको दैट पार्ट, ठीक है? तो दैट्स द एंड ऑफ दिस चैप्टर लॉजिक स्टूडेंट्स. ओके.